हेलो गाइस, एक नए व्लॉग में आपका सबका स्वागत है। जैसे आपने वो फर्स्ट क्लिप में देखा कितना इरिटेटिंग क्लिकिंग और क्रैकलिंग साउंड आ रहा था। मैंने उसका 3.5 mm जैक कन्वर्टर और माओनो का लेवलियर माइक दोनों चेंज किया है अभी। देखते हैं उसका अभी चेंज करने के बाद साउंड आउटपुट कैसा आ रहा है। अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ एक माओनो का कनेक्टर और हम्बल कंपनी का लोकल एक लेवलियर माइक। ये दोनों मैंने अभी नया परचेज़ किया है। उन दोनों को अभी यूज़ करता हूँ मैं, और फिर देखते हैं और ये माइक और कनेक्टर चेंज करने से ये डिस्ट्रैक्टिंग साउंड निकलता है क्या। अभी माइक का एक बेसिक टेस्ट होगा। जो लास्ट माइक था उस पर शायद वो क्लिकिंग का साउंड आ रहा था, तो अभी देखते हैं इस पे कैसे आ रहा है। और वो जो माइक का कनेक्टर रहता है वो भी चेंज किया मैंने। एक छोटा स्पिन लेते हैं, देखते किस में इशू आ रहा है। बाइक थोड़ा स्पीड में रहता है ना, तभी वो क्लिकिंग का साउंड आ रहा था। ट्रैफिक जाम है तो यूटर्न लेते, लास्ट टाइम की तरह वर्ष हो जाते। क्योंकि माइक और वो कनेक्टर दोनों चेंज किया है, तो आई होप वो क्लिकिंग का साउंड नहीं आना चाहिए। मुझे एग्जॉस्ट पे एक अलग सा भी एक छोटा व्लॉग बनाना है। ऐसा कोई सेपरेट व्लॉग नहीं है, जो एक्सेसरीज़ का व्लॉग था उसमें ही मैंने डाला था। जैसे आपने देखा कि जो 3.5 mm जैक कनेक्टर है और माइक, ये दोनों चेंज करने के बाद वो क्रैकलिंग साउंड चला गया। अगर आपको भी व्लॉगिंग में ये क्रैकलिंग साउंड आ रहा है तो प्लीज़ आपका माइक और कनेक्टर चेंज कीजिए, तभी वो साउंड चला जाएगा। आई होप आपको ये छोटा इन्फॉर्मेटिव व्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए, और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू।